गाइस हम कल जिस करामात की बात कर रहे थे वो करामात आज इस वीडियो में होगा। तो ये है 2 आवाज़ और इसको पहले हम 2 फोड़ेंगे, उसके बाद एक साथ 3 फोड़ेंगे। तो चलो आप लोग को फोड़ के दिखाता हूँ, आ जाओ। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। गाइस आप लोग देख सकते हैं, पहले हम इसको जोड़ेंगे, उसके बाद इसको रख के फोड़ेंगे। तो चलो हम इसको जोड़ देते हैं फटाफट। ये हमारा जुड़ चुका है, अब हम इसको ऐसे करेंगे। ये तो खराब नहीं होगा भाई, हो जाए भाई, ये हो गया हमारा खरा। और हम इसको ऐसे कर देते हैं। गाइस अब हम इसमें माची जलाएंगे और आप लोग को दूर से दिखाते हैं कैसा उड़ता है, ठीक है। गाइस अब एक साथ 3 की बारी, तो चलो इसको फोड़ते हैं, चलो। गाइस अब तीनों जोड़ेंगे एक साथ। अब इसको जलाने जा रहे हैं, आप लोग को दूर से दिखाते हैं कैसा होता है।